तभी यह साली अपने जीजा के पैर पर पैर रगड़कर उसे एक पर्ची देती है जिसमें लिखा होता है, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, क्या आप मेरे बॉयफ्रेंड बनोगे? और गंदे गंदे इशारे करती है। इस बीच उसकी बड़ी बहन कहती है, मैं खाना बनाकर ला रही हूँ। जीजा ये सब देखकर साली से कहता है, ये कैसी हरकत कर रही हो? इस पर साली जवाब देती है, अरे जीजू, मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ। वैसे भी साली तो आधी घरवाली होती है ना, मैं आपके साथ एक रात सोना चाहती हूँ और मैं आपको खुश कर दूंगी। ये सुनकर इसका जीजा कहता है, अरे साली बहन भी तो होती है, मैं अपनी पत्नी से बहुत प्यार करता हूँ। अब आगे साली के साथ बुरा होने वाला है, लेकिन उसे देखने से पहले इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख देना। फिर साली अपनी दीदी को बुलाती है और कहती है, जीजा बहुत ही अनोखे हैं। दरअसल दोस्तों, यह सब इन दोनों की योजना थी जो पूरी तरह से सफल रही।